कहते हैं कि घर बेचने के लिए कोई वजीफ़ा बताएं। घर बेचने के लिए चौथा कलमा, कलमा तौहीद, कलमा तौहीद चौथा कलमा, ये आप 101 दफ़ा पढ़ें मगरिब के बाद, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ, ये पढ़ के आपने दुआ करनी है और ये 41 डेज़ आपने अमल करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से घर आपका नफ़े से बिक जाएगा। अनीसा हैं, कहते चेहरे पर मोटे मोटे बाल हैं, बहुत परेशान हूँ, ऐसा लगता है कि हार्मोन प्रॉब्लम है इसलिए चेहरे पर बाल हैं। उसके लिए ऐसा करें कि जैतून का तेल लें, जैतून का तेल लें, जैतून के तेल पे आपने जो दम करना वो नोट कर लें। सूरत त्वाहा, सूरत त्वाहा की आयत नंबर 105 से लेके 108 तक, 105 से 108 तक ये आयतें आपने 11 मरतबा पढ़ के आपने जैतून के तेल पे दम करना है और जैतून का तेल जो है हल्का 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 चेहरे के ऊपर ये मसाज करना है। तो ये आपने 21 डेज़ अमल करना है। शुरू दिन की कैफियत देख लें और उसके बाद की कैफियत देखें क्या फ़र्क पड़ा है, तो वो बताएं, इंशाल्लाह मज़ीद गाइड करूँगा। नासिरा सिद्दीकी कहते 12 साल की बेटी को ग्रोथ हार्मोन का इंजेक्शन लगाना पड़ता है, को मुजर्रब वजीफ़ा बताएं। ऐसा मतलब ऐसा लगता है कि उनके ग्रोथ हार्मोन जो डिस्टर्ब हैं इसलिए ऐसे सूरत हाल पेश आ रही है। इसके लिए बहुत मुजर्रब वजीफ़ा है। सूरत आल इमरान आयत नंबर 37, सूरत आल इमरान आयत नंबर 37, ये आपने रोज़ाना आपने जो है वो 11 मरतबा पढ़नी है। 11 मरतबा पढ़ के इस बच्ची पे दम करना है और पानी दम करके इस बच्ची को पिलाना है। दोनों कानों में ज़ोर ज़ोर से 3 फूंके मारें और पानी दम करके पिला दें, इंशाल्लाह जो है वो कामयाबी होगी। अंबर कहती हैं ड्राई कफ़ ख़त्म नहीं हो रही, कोई वजीफ़ा बताएं। यानी लगता है खुश्क खांसी आपको हो गई है, खुश्क खांसी ख़त्म नहीं हो रही, उसके लिए नोट कर लें। आपने जो है वो 3 लौंगे लेनी है, 3 लौंगे लेके उसके ऊपर आपने जब आयत करीमा दम करनी है 41 मरतबा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, तो 3 लौंगों के ऊपर दम करें, अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और 1 लौंग मुंह में डाल लें, साइड में कल्ले के नीचे दबा लें, तो वो जो है दोपहर तक वो चलेगी। जब अच्छी तरह नरम हो जाए, डिज़ाल्व हो जाए और उसका रस जो आपके अंदर हलक में जो उतरता रहेगा वो निकाल के दोपहर के बाद दूसरी दम की भी डाल लें, इसे शाम में तीसरी, तो 3 लौंगे। और ये आपने 7 दिन 7 डेज़ आपने अमल करना है। इंशाअल्लाह किसी भी किस्म की खुश खांसी होगी बिल्कुल आपको इफाका हो जाएगा। मैं भी दिल से दुआ करता हूँ।